बेटा ध्यान रखना, बाप की कमाई पे तो तुम 2 क्या 4 क्या 50 गर्लफ्रेंड बना सकते हो। बीबी खुद की कमाई पे रुकती है। ये जो नाम है ना लड़की, बहुत सुंदर प्राणी है, लेकिन कब? जब सही समय पे आए। गलत समय पे लड़की का तुम्हारी जिंदगी में आना एक यमराज का काम करता है। बहुत जिम्मेदारियां हैं मेरी। मुझे अच्छी नौकरी के लिए अच्छे ग्रेड चाहिए और ग्रेड्स उसके हाथ में। तेरे जैसा रईस बाप नहीं है मेरा जिसके खर्चे पे पूरी जिंदगी निकाल लूंगा। पहले कुछ बन जाओ, मां को यहां बुला लो, जिम्मेदारियां निभा लो, फिर जीऊंगा एक दिन अपने लिए। सब कुछ जो इंसान चाहता है मिलता